असलकुम एवरीवन आज हम देखेंगे बस नवी सहरुल बयान का खुलासा किसी शहर में एक बहुत बहुत बड़ा बादशाह था जिसको हर किस्म की ऐश वशरत मैसर थी मगर इसके यहाँ कोई बेटा नहीं था इसलिए वो मायूस और परेशान था एक दिन एक एक दिन बादशाह ने अपने वजीरों को बुलाया और कहा कि मेरे ताज व तख्त का वारिस पैदा नहीं हुआ है यानी मेरे यहाँ कोई बेटा नहीं हुआ इसलिए मैं ताज व तख्त छोड़ कर गोशा नशीन इख्तियार कर रहा कर रहा हूँ वजीरों ने जवाब दिया कि खुदा की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना चाहिए उन्होंने और ब्राहमनों को बुलाया और इन्हें बादशाह के मुखदर बनाने के बारे में कहा सब ने अपनी अपनी किताबें देखी हिसाब व किताब जोड़ा और अर्ज किया कि खुदा पर भरोसा रखते रखे आपका मुकद्दर चमकने वाला है आपके यहाँ चांद जैसा एक खूबसूरत बेटा होगा मगर अपनी उम्र के इब्तदाई बारह साल वो छत पर न चाहे महल अंदर से बाहर न निकले वरना कुछ अरसे के लिए मसायब का सामना करना पड़ेगा वो मुसाफिर होगा इस बचीन परी आशिक होंगे और एक औरत इसकी माशुका होगी। दुख उठाने के बाद इसे फिर से खुशी नसीब होगी बादशाह के माह गुजरने के बाद एक निहायत खूबसूरत बच्चा पैदा हुआ इसका नाम बेनजीर रखा बादशाह ने खैरात की खुदा के नाम पर दौलत लुटाई फकीरों को रुपये दिए मोहताजों की हाज़तें पूरी की खुशियाँ मनाई शहजादा नहायत हसीन वमील और जहीन था हिजब इस दस्तूर इसे इब्तदा में कुरान पाक पढ़ाया गया और इसके साथ साथ दूसरे लूम पढ़ाए और फन सिखाए जब शहजादे की उम्र बारह साल होने को आई तो एक दिन शहजादे को नहला कर नए कपड़े पहनाए पहनाए घोड़े पर सवार किया बादशाह अमीर वजीर और हजारों लोग साथ चले शहर से बाहर बादशाह ने एक बाग बनवाया था इस इस तक सब गए शहजादे ने इस बाग की सैर की और शाम को शहर में अपने महल वापस आ गया इत्तेफाक से वो रात चांद की चौदवी रात थी चांदनी से हर तरफ रोशनी थी मौसम खुशगवार था हर तरफ खुदा का नूर बरस रहा था यह आलम देखकर शहजादे का दिल छत पर जाने के लिए बे बेकरार हुआ इसने इसरार किया ख्वासों ने बादशाह से अर्ज़ की बादशाह ने इजाज़त दे दी मगर ख़बरदार रहने और पहरा करने की हिदायत भी दी छत पर पलंग बिछाया गया शहजादा आकर इस पर सो गया पहरेदार बारी बारी पहरा दे रहे थे रात को ऐसी हवा चली जिससे चांद के सिवा तमाम पहरेदार सो गए बदकिस्मती से दिन बार, बार वे बार बारवी बारहवें साल का आखिरी दिन और यह आखिरी रात थी इसी रात जब सब सो गए तो इस महल पर से एक परी का गुजर हुआ इसकी नज़र शहजादे पर पड़ी इसकी हुस्न व जमाल को देखकर परी नीचे उतरी और शहजादे को पलंग समेत उड़ाकर परिस्तान में ले गई जब पहरेदार जागे तो देखा कि शहजादा गायब है खबा से इंत्या परेशान हुई आखिरकार उन्होंने बादशाह और मलिका को खबर दी वो रोने पीटने लगे रात इसी हालत में गुजरी सुबह सारे शहर में शोर मच गया बादशाह और मलिका की हालत बिगड़ गई आखिर वजीरों ने समझा और सब्र और खुदा का शुक्र करने के लिए कहा रो रो पीट कर तलाश करके और तक हार कर सब बैठ गए जब परी ने शहजादे को उड़ाया तो सीधा लेकर परिस्तान में उतारा वहां एक नेत खूबसूरत बाग में रखा जहां न सर्दी थी न गर्मी थी न आग का खतरा था न बारिश का डर था इस तरह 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 के फूल थे इतफफाक से शहजादा जागा तो इसने अपने आप को एक अजनबी मुकाब पर और अजनबी लोगों में पाया शहजादे को यह देखकर देखा कि, कि हसीन व जमील परी को खड़े पाया शहजादी ने पूछा तू कौन है और मुझे यहाँ कौन लाया है परी ने जवाब दिया कि इश्क ने मुझे बेकरार किया है इसलिए मैं तुझे उठाकर यहाँ ले आई हूं अब ये घर मेरा नहीं तेरा है मैं परी हूँ और ये परेशान है शहजादे ने मजबूर होकर हाँ में हाँ मिलाई इस तरह शहजादा परिस्तान में रहने लगा असल में वो हर वक्त परेशान और मायूस रहता था परी का नाम माहरुख था और बा और बाप से ये काम इसने पोशीदा तौर तो पर किया दिन दिन में परी ने कहा एक दिन परी ने कहा कि मैं शाम के वक्त अपने बाप के पास जाती हूँ इसलिए तुझे ये घोड़ा देती तू तो इस घोड़े पर सवार होकर शहर को जाया कर और रात का एक पहर सर करके वापस आ जाया कर मगर शहर में किसी से हर गिस दिल ना लगाना वरना तुम्हारी खैर ना खैर ना होगी परी ने शहजादे को मसनवी घोड़ा चलाने का ढंग भी सिखा दिया इसके बाद रात के एक पहर के लिए शहजादे ने सर करना शुरू की एक पहर सैर करके अपने मुखाम पर वापस आ जाता था एक रात बेनजीर सैर के लिए गया अचानक से एक जगह खूबसूरत बाग दिखाई दिया इसमें एक खूबसूरत महल नजर आया शहजादा नीचे उतरा महल के अंदर गया और वहां पंद्रह साल की एक नहायत हसीन व जमील लड़की को देखा जिसके इर्द गिर्द खवासें खड़ी थी अचानक ख्वासों में से किसी की नज़र शहजादे पर पड़ी वो आपस में तरह तरह की बातें करने लगी जब शहजादी ने बातें सुनी तो इसके दिल में तड़प पैदा हुई इसका नाम बदर मुनीर था खवासों के साथ वो शहजादे को देखने के लिए गई जब इसने शहजाद जब इसने शहजादे बेनज़ीर को देखा तो दोनों एक दूसरे पर आशिक हो गए और एक दूसरे का हुस्न देखकर दोनों बेहोश हो गए खवासों में से एक का नाम निस्सा था इसने गुलाब छिड़क कर इन्हें होश में लाया दोनों ने आपस में बातें की और एक दूसरे का तारुफ कर किया कराया शहजादे की बातें सुनकर बदरमुनदीन नाराज हुई मगर बेनजीर ने हकीक़त और बेबसी का इजहार किया और रोज़ाना आने का वादा किया इस, इस दिन शहजादा वापस चला गया और इसके बाद मामूल रोजाना वहां आना जाना शुरू हो गया यहां दोनों आपस में मिलते खेलते थे और हुन इश्क़ की बातें करते थे एक दिन शहजादे को इस हालत में किसी देव ने जाकर परी को बता दिया ये सुनकर परी को बहुत गुस्सा आया और इसने देवों को हुक्म दिया और देवों ने शहजादे को एक सहरा में ले जाकर एक कुएं में डाल दिया और ऊपर एक बहुत बड़ा पत्थर रख दिया और देवों को पहरे पर खड़ा कर दिया जब इधर जब बेनजीर बदर मुनीर के पास गई तो इस आ, जब बेनज़ीर बदर मुनीर के पास गई की खबर तक ना आया तो सख्त गमगीन एक खबर जब बे बदम के पास गई तो वो तो गमगीन और बे बेकरार हुई रो रो कर इसका हाल बुरा हो गया वो अपने होश आवाज खो बैठी इसको खाने पीने पहनने और सिंगार करने का होश ना रहा